तो गाइस आज मैं तुम्हारे लिए 100 प्लस ट्रेंडिंग साउंड इफेक्ट का फ्री पैक लेकर आया हूँ जो आपकी वीडियो को और भी ज्यादा एंगेजिंग बना देंगे। इस पैक में आपको 100 प्लस साउंड इफेक्ट्स मिल जाएंगे, वो भी कॉपीराइट फ्री। और हाँ, वीडियो को पूरा देखना, हो सकता है इसमें तुम्हें वो साउंड इफेक्ट मिल जाए जिन्हें तुम ढूंढ कर थक गए हो, तो इसलिए वीडियो को पूरा देखना। तो चलो अब मैं तुम्हें कुछ साउंड इफेक्ट सुना देता हूँ जो कि तुम्हें इस वीडियो में मिलने वाले हैं। और हाँ, उससे पहले सब्सक्राइब।